ऑलराइट गाइस, आज हम बनाएंगे मिनी वाटर टैंक और भी हम अपने के लिए नहीं पक्षियों के लिए बनाएंगे, क्योंकि अपने हम छत पे बनाएंगे तो जाहिर सी बात है पक्षियों के लिए बनाएंगे। और मई और जून के महीने में इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है और पक्षी मेरा क्या हम लोगों का पक्षियों की भी हालत बहुत ही ख़राब हो जाती है। इसीलिए हम एक फैसला लिए हम अपने छत पे एक बनाएंगे मिनी वाटर टैंक, जो कि हमारे आसपास के जितना पक्षियाँ हैं, जितना मतलब छोटे और बड़े मतलब चिड़िया हैं, जो कि अपने छत पे हमारे आके पानी पी सके। और चलते हैं टैंक बनाते हैं। It's all